आपने कभी सोचा है कि जब आप छींक मारते हो तो लोग आपको गॉड ब्लेस यू क्यों बोलते हैं? ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब हम छींक मारते हैं तो हमारी हार्ट बीट मिनिमल सेकंड्स के लिए स्किप हो जाती है, ये रुक जाती है, जिसके बाद ये माना जाता है कि इंसान की नई लाइफ स्टार्ट हुई है, उसका न्यू हार्ट बीट करना स्टार्ट हुआ है। इसीलिए हम उसको ब्लेसिंग देते हैं और कहते हैं गॉड ब्लेस यू। लेकिन इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, ये एक नेचुरल फिनोमिना है। ऐसी अमेजिंग फैक्ट्स जानने के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो।